Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharane Nirvishesha Shunyavani Ascha Deshatane Pancha Kalpa Trubhyascha Kripa Sindhu Vyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Kadata Shri Vasani Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna. So it is my good fortune to be here on this most auspicious occasion of Mataji's Avir Bhaktiti Mahamahotsava. इतने बोलते हैं कि मेरा बहुत ही भाग्य है कि मैं आज इस गुरु माता की आविर्भाव तिथि पर आ सका हूं। I do not know Mataji very well, but I know her husband Kratu Prabhu very well. मैं गुरु माता को इतना जानता नहीं हूं, लेकिन मैं कतु प्रभु को ज्यादा जानता हूं। And it is said that behind every great man there is a great woman. और ये कहा गया है कि हर ग्रेट श्रेष्ठ व्यक्ति के पीछे एक श्रेष्ठ माता होती है, स्त्री होती है। His grace Kratu Maharaj is certainly a very great man. तो कतु महाराज जो है बहुत ही महान व्यक्ति है। So Mataji is certainly a very great woman. तो माता जी भी बहुत एक महान स्त्री है। They are setting exemplary example of ideal grihastha devotees. बहुत बड़ा अच्छे गृहस्थ का उदाहरण रख रहे हैं गुरु महाराज और गुरु माता। यान यान आचराति श्रेष्ठास हत्ता देवतारो जनः सायत प्रमणम कुते लोकस्थाद अनिवर्तते। In the third chapter of Bhagavad Gita, Krishna says, whatever action is performed by a great man, then all the common people will follow. भगवत गीता के तीसरे अध्याय में बताया गया है, भगवान कृष्ण बोलते हैं कि जो श्रेष्ठ व्यक्ति कार्य करता है वो सारे लोग जनता उसको फॉलो करती है। Whatever example he sets by his exemplary actions, all the world will pursue. और जो भी उदाहरण वो रखता है, प्रमाण रखता है, वो सारी जनता उसको फॉलो करती है। So here we see a wonderful devotee couple who have dedicated their lives to the mission of Lord Chaitanya. और यहाँ हम देख रहे हैं कि ये गृहस्थ गुरु महाराज और गुरु माता है, बहुत बड़ा एग्जाम्पल है जो चैतन्य महाप्रभु की सेवा कर रहे हैं। They are a team together preaching Krishna consciousness. ये एक टीम की तरह दोनों मिलकर प्रचार कर रहे हैं कृष्ण के भावना का। And Mataji is so nicely supporting Prabhu in all of his preaching endeavors. और माताजी जो है गुरु महाराज को उनके सारे प्रचार में सपोर्ट कर रही हैं। Prithivatayachayatanagarani gram sarvatra prachar hoibe moranam. Lord Chaitanya has explained, every gaon, every village, all over the world, my holy name will be heard and sung. चैतन्य महाप्रभु ने कहा है कि पृथ्वी के हर नगर ग्राम में मेरे नाम का कीर्तन गाया जाएगा। All over the world, this chanting of Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. This will be heard and sung all over the world. ये हरे कृष्ण महामंत्र जो है दुनिया के हर गांव और शहर में सुनाया जाएगा। Just now, my flight landed from Kuwait. अभी कुवैत से प्रभु जी की फ्लाइट लैंड हुई है अभी। And I rushed directly to the hall here. और सीधे भागकर प्रभु इस हॉल में आए हैं। Because I knew this would be a great occasion, so many Vaishnavas would come to honor Mataji. I wanted to be here. क्योंकि प्रभु जानते थे कि बहुत ही अच्छा उत्सव होगा जहाँ पे सारे वैष्णव माताजी का गुणगान करेंगे। And
when I left Kuwait this morning, devotees asked me, "Where are you going?" जैसे कुवैत से मैं निकला तो लोगों ने मुझे पूछा कि आप कहाँ जा रहे हो? So I told them, "Kratu Maharaj's Dharmapatni is having her Vyasa Puja, so I'm coming." तो मैंने उनको कहा कि क्रतु महाराज की धर्मपत्नी की व्यास पूजा में मैं जा रहा हूँ। And they said, "Oh, Kratu Maharaj, he was here in Kuwait last month." Kratu Maharaj, जो कि कुवैत में थे एक महीना पहले। Please take this gift to give to Mataji. ये गिफ्ट ले जाओ गुरु माता के लिए। Give my bag, please. So they handed. So Maharaj is preaching all over the world, and Mataji is supporting him. महाराज पूरी दुनिया में प्रचार कर रहे हैं और गुरु माता उनको सपोर्ट कर रही हैं। And they're influencing and encouraging devotees to practice Krishna consciousness all over the world. और पूरी दुनिया में वो हर भक्त को प्रोत्साहित कर रहे हैं प्रचार करने के लिए। I just want to present this from the Kuwait devotees. ये कुवैत के भक्तों से प्रेजेंट करेंगे तो। Hurry, hurry. So then, Kratu Maharaj and I were together in Santnagar in the Shifri Radha Parthasarathi Mandir in around 1994, around this time. 1994 में कृतु महाराज और एकलव्य प्रभु साथ में थे संतनगर में। He was the temple president. महाराज टेंपल प्रेसिडेंट थे संतनगर के। I was young brahmachari. और एकलव्य प्रभु एक नव युवक ब्रह्मचारी थे। Now I'm still young brahmachari but getting a little older. अभी मैं थोड़ा बूढ़ा ब्रह्मचारी बन रहा हूँ। So every morning, Maharaj would be very fixed in his sadhana in the morning program. हर सुबह को अपनी साधना और मॉर्निंग प्रोग्राम में महाराज जो है बहुत ही दृढ़ थे, फिक्स थे। And he was very warm and friendly, always encouraging me, patting me on the back. और वो बहुत ही प्रोत्साहित करते थे मुझे, मेरे पीठ पर थपथपाके। I knew that when I came to the mandir in the morning, I had a friend who was waiting for me there. जैसे ही मुझे पता था मैं मंदिर में आऊँगा तो मेरे मित्र मेरा वेट कर रहे हैं। Someone who loves me and cares about me. जो मुझे प्रेम करते हैं और मेरा ध्यान रखते हैं। And this is what we need in Krishna consciousness to reach out and have loving relationships among devotees. तो यही कृष्ण भक्ति में जरूरत है कि हम हर एक व्यक्ति को पहुंचे और उनको प्रेम प्रदान करें। And this is one of the greatest aspects of Kratu Maharaj that he shares his warm loving mood with so many devotees. तो यही बहुत अच्छी बात है कृतु महाराज में कि वो हर एक से अपने प्रेम को बांटते हैं। And this is only possible because he has the wonderful support of Guru Mata. और ये क्यों possible है कि गुरु माता के support है? He has so much support from her that he feels very confident in his preaching of Krishna consciousness. महाराज को इतना support मिलता है गुरु माता से कि वो बहुत ही जोरदार प्रचार कर सकते हैं। He can preach like a lion. वो शेर की तरह सिंह की तरह प्रचार कर सकते हैं। Last year we went to the temple opening of Radha Krishna Chandra in Pune. पिछले साल प्रभु और महाराज जो है पुणे में राधा कृष्ण चंद्र की ओपनिंग में गए थे। It was a beautiful opening. Tens of thousands of devotees were there. उस ओपनिंग में 10,000 भक्त आए हुए थे। All day long there were festivities. पूरे दिन फेस्टिवल हो रहा था। Beautiful अभिषेक। बहुत सुंदर अभिषेक हो रहा था। Beautiful darshan. बहुत अच्छा दर्शन हो रहा था। Beautiful kirtans. बहुत सुंदर कीर्तन हो रहा था। Thousands of devotees were chanting. 10,000 सारे हजारों भक्त चैंट कर रहे थे। हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, कृष्णा कृष्णा, हरे हरे, हरे राम, हरे राम, राम राम, हरे हरे। And then. और उसके बाद And then there was the feast. और उसके बाद में बहुत अच्छा प्रसाद हुआ। भागवत प्रसादम के। All the devotees they just devoured this huge feast. और जो सारे भक्तों ने मिलकर उन्होंने प्रसाद के ऊपर अटैक किया। And right after prasadam there was another pandal program. और प्रसादम के बाद में एक और पंडाल प्रोग्राम हुआ। And this pandal program was a big stage set up,
And so many, there was around 10,000 devotees in the pandal. The pandal was full. बहुत बड़ा स्टेज बनाया गया और 10,000 भक्त बैठे हुए थे पंडाल प्रोग्राम के पास. And they asked me to perform kirtan. उन्होंने प्रभु को कीर्तन करने के लिए कहा. I started chanting. प्रभु ने कीर्तन करना शुरू किया. But because it was right after the prasadam, all the devotees were sleeping. और कीर्तन प्रसादम के बाद हुआ तो सारे भक्त लोग सो रहे थे. Then Kratu Maharaj came on the stage. फिर क्रतु महाराज जो है स्टेज पे आए. I offered him the microphone. प्रभु ने माइक्रोफोन महाराज को दिया. He began to sing kirtan. उन्होंने कीर्तन चालू किया महाराज ने. And then he began chastising the sleeping devotees. महाराज चिल्लाने लगे सब devotees को जो सो रहे थे. He said, "You should all be ashamed." आपको शर्म आनी चाहिए. This is Lord Chaitanya's movement. ये चेतन महाप्रभु का आंदोलन है. Why are you sleeping? क्यों आप सो रहे हो? जीव जागो, जीव जागो. जीव जागो, जीव जागो. All the devotees got up. सारे डिवोटी खड़े हो गए नींद में. 10,000 devotees. 10,000 डिवोटी. And Kratu Maharaj was chanting. वो नाच कीर्तन करने लगे महाराज. हरे कृष्णा, हरे कृष्णा. Greatest kirtans of the festival. बहुत ही अच्छा कीर्तन था वो उत्सव का. And after the kirtan, Radhe Shyam Prabhu came up to me. Radhe Shyam Prabhu आया कीर्तन के बाद प्रभु के पास. He told me, "Kratu Maharaj has the courage to preach like a lion." तो उन्होंने कहा कि क्रतु महाराज में सिंह की शक्ति है. He's a very bold preacher. बहुत ही तेज प्रचारक है. And one can only be bold if one has the support of his wonderful dharmapatra. So it is my great, great honor and privilege that I could be here today with so many wonderful devotees. I'd especially like to thank Her Grace Madhurya Leela Mataji and Rasa Shri Prabhu for inviting me to come to this wonderful festival. So Prabhu jo hai Madhurya Leela ko धन्यवाद दे रहे हैं कि वो इस फेस्टिवल में उनको बुलाया उन्होंने. I know many of Maharaj's disciples, especially in Dubai, and they're all wonderful exemplary devotees, and I get great inspiration whenever I have the opportunity to associate with them. दुबई में कई महाराज के भक्त हैं तो प्रभु बोल रहे हैं मुझे बहुत ही उनका एसोसिएशन से बहुत इंस्पिरेशन मिलती है. So there are many stories to tell. The glories of Maharaj and Guru Mata are unlimited. Guru Maharaj aur Guru Mata ke liye kai kahaniyan hai aur wo unlimited hai, anant hai. But because we are short of time, I will stop here. Samay kam hai isliye main yahan par viram lagata hu. Bahut bahut dhanyawad. Hare Krishna. Hare Krishna. Kratu Maharaj ke कृष्णा एक लघु प्रभु का बहुत बहुत धन्यवाद कि वो आज इस स्पेशल ओकेजन पर आए और उन्होंने आकर हम सबका बहुत बहुत उत्साह बढ़ाया. हरे कृष्णा. अब मैं गीता माता जी से निवेदन करूंगा. गीता माता जी एक बहुत वरिष्ठ भक्त हैं और माता जी के बहुत कुछ फ्रेंड भी हैं. आप लोग मेरे को नहीं जानते हो लेकिन मैं बहुत साथ बहुत पहले दिल्ली में जब ये आए थे तब मेरे साथ इनका संबंध बना था और संबंध इस तरह से बना था कि हमारे प्राण एक हैं, हम जान दो हैं, लेकिन हम जब भी कुछ भी हो जाता है तो माता जी को सबसे पहले तकलीफ होती है और माता जी को तकलीफ होती है तो मुझे भी तकलीफ होती है. प्रभु जी कई बार कहते हैं कि माता जी को ठीक करना हो तो गीता जी को फोन कर दो, तो प्रभु जी गीता को फोन करवाते हैं तो माता जी तुरंत ठीक हो जाती हैं. तो इसी तरह से माता जी ने सबके साथ मेरे को जो कृष्णा भक्ति में लगाया है वो माता जी ने ही लगाया है. तब महाराज थे नहीं, प्रभु जी थे, तब इन्होंने मेरे को शिक्षा दी. इन्होंने जितनी भी मैंने शिक्षा ली है मैंने इन्हीं से ली है. जब इन्होंने मुझे गुरु धारने के लिए कहा तब गोपाल कृष्ण महाराज से इन्होंने मेरे को दीक्षा दिलवाई.
उस समय इन्होंने ये नहीं कहा कि मैंने गुरु बनना है या मेरे से दीक्षा लो या कुछ करो, लेकिन इन्होंने सोचा कि मैं कौन के साथ जुड़ जाऊं, तो इन्होंने मेरे को दीक्षा दिलवाई और सारी जो मेरी को शिक्षा भी दी है वो सब इन्होंने ही मेरे को दी है। मुझे कोई ज्ञान नहीं था, कृष्णा की भक्ति मैं जरूर करती थी लेकिन किस तरह से करती थी ये मुझे नहीं ज्ञान था। मुझे माता जी ने और मेरे को महाराज ने ही सिखाया है और सबसे बड़ी बात है इन्होंने मेरे को एक ऐसा गुण दिया है जो जीवन भर अभी तक मैं 20 साल से कर रही हूँ, वो सेवा है मेरी मोतियों की ज्वेलरी बनाने की। भगवान को ज्वेलरी जो पहनते हैं, जो मोतियों की ज्वेलरी पहनते हैं, वो मैंने माता जी से ही सीखी है और आज तक मैं उनकी आज्ञा के साथ मैं चल रही हूँ। कौन मंदिर में जितनी भी ज्वेलरी बनती है जो पहनते हैं, ये माता जी की कृपा से ही मेरे को ज्ञान आया है और उसका ही मैं ये कर रही हूँ सब सेवा। और सबसे बड़ी बात है कि माता जी इतनी दयाल है कि मैं खुद भी कई बार हैरान हो जाती हूँ कि इतने घर में भक्त भी आ जाए ना तो ये प्रसाद बनाने में इतने होशियार है ना कि मैं भी कई बार हैरान हो जाती हूँ, मैं थक जाती हूँ लेकिन माता जी ना कभी भी घबराते नहीं है। इस तरह से माता जी आप सबके लिए माता जी हैं और सबको आपको पता ही है कि माता जी किस तरह से आपको सब करते हैं। भगवान इनको इतनी शक्ति दे, इतनी भक्ति दे कि ये सबको ज्ञान बांटते फिरे सबको, और मेरे को आशीर्वाद दे कि मैं इसी तरह से सेवा करती रहूं और महाराज जी से प्रार्थना करती हूँ कि मेरे को आशीर्वाद दें कि मैं इसी तरह से भक्ति करती रहूं। हरे कृष्णा। अपने वासुदेव प्रभु से निवेदन करूँगा आए। ओम अज्ञान तिम्रांधस्य ज्ञानंजन शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्य मनोविष्टं स्थापित येन भूतले संरूपं तदान्यं तथापि स्वपदान्तिकम्। मैं आज आपकी व्यास पूजा के पावन अवसर पर आपकी कृपा दृष्टि की भिक्षा मांगते हुए आपके पूज्य चरणों में दंडवत प्रणाम करता हूँ। शास्त्रों में गुरु को ईश्वर का पुत्र कहा गया है लेकिन गुरु माता का स्थान भी कुछ कम नहीं है। जब भगवान श्री कृष्ण गुरुकुल में पढ़ने गए थे तब उनकी शिक्षा समाप्त होने पर उन्होंने अपने गुरु संदीपनी जी से कहा कि मुझे आपको गुरु दक्षिणा देनी है। तब उनकी गुरु माता ने उनसे अपना पुत्र लाने को कहा और कहा कि आप सब कुछ करने में समर्थ हैं। तब भगवान समुद्र के पास गए और समुद्र से उनका पुत्र ले आए। वैसे भगवान को पढ़ने की जरूरत नहीं थी फिर भी जब भगवान धरती पर अवतरित हुए तो हमें सिखाने के लिए वे गुरुकुल गए और हमें बताया कि गुरु में और गुरु माता में कोई अंतर नहीं है। हमें भी इस बात का पूर्ण ज्ञान होना चाहिए। हमारी गुरु माता ने महाराजों व वैष्णवों की बहुत सेवा की है। तमाल कृषि महाराज की तो इतनी सेवा की है कि मैं व्यक्त नहीं कर सकता। आप बहुत ही नम्र, सहनशील, गुणवान, अनुभवी, शास्त्रों की पूर्ण ज्ञाता हैं। वे अपने सभी भक्तों का बहुत ध्यान रखती हैं। हम श्री राधा पार्था साथी से प्रार्थना करते हैं कि आप दोनों का स्वास्थ्य सदैव अच्छा रहे और आप हम सबका मार्गदर्शन करते रहे। धन्यवाद। हरे गुरु माता की जय, महाराज की जय। दिव्य भक्ति सीखी, सेवा सीखी, सब कुछ गुरु माता जी से सीखा। शुरुआत से लेके एक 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 स्टेप हर चीज मैंने गुरु माता जी से सीखी। ज्वेलरी बनाना, सेवा करना, अर्चा विग्रह सजाना, माता जी इतनी परफेक्टता से सिखाती है कि सबको सीखना चाहिए मुझे ऐसा लगता है। उनकी सेवा, उनकी विनम्रता, हर बार जब भी हम माता जी से मिले ना कुछ नया सीख सकते हैं। कुछ नया फिर लगता है इतना सीख लिया माता जी को और कितना आता है। पर हर बार सरप्राइज होता है कि अरे इस बार ये नया सीखा। तो मुझे जब भी मौका मिलता है मैं माता जी के पास पहुंच जाती हूँ कि कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। और गुरु माता जी के पिछले जन्मदिन पर मुझे महाराज ने बहुत बड़ा आशीर्वाद दिया था कि मैं प्रचार कर सकूं।
और इस बार महाराज और ज्यादा आशीर्वाद और गुरु माता जी आपकी कि हम हमेशा प्रचार में लगे रहें। महाराज थोड़ा और आशीर्वाद कि हमेशा प्रचार में लगे रहें। हरि बोल। ओम अज्ञानं तिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं तस्मै श्री गुरवे नमः। नमो विष्णुपादाय कृष्णेश्वराय भूतले श्रीकृति महाराज के नाम में। नमो विष्णुपादाय कृष्णेश्वराय भूतले श्रीकृति महाराज स्वामी के नाम में। नमस्ते सारस्वती देवी गौर माता के चारण में निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश स्थापित। प्रभु जी ने इतना एब्रप्टली बुला लिया कि मुझे इस टाइम कुछ समझ में नहीं आ रहा। और ग्लोरिफिकेशन में माता जी के बारे में जो सुन रही थी मुझे इतना अच्छा लग रहा था कि मेरा अभी भी यही मन कर रहा है कि मैं सुनती जाऊँ। और माता जी के बारे में ग्लोरिफिकेशन, अगर हम वैसे ही प्रोग्राम जब शुरू हुआ था तो मुझे पता लगा था कि टाइम 8 PM तक है, लेकिन प्रभु जी हमें बात कर रहे थे तो हम सोचे थे कि सुबह 8 AM तक होना चाहिए क्योंकि ग्लोरिफिकेशन ख़त्म नहीं होगा माता जी का। और माता जी को जब से मैंने जाना है तब से मुझे एक चीज़ जो है जो हमेशा हम बुक्स में पढ़ते आए हैं और कभी समझ में नहीं आती थी वो समझ आई, वो ये कि हम जब भी नाम लेते हैं, भगवान का नाम लेते हैं, देवी देवताओं का नाम लेते हैं तो हम कहते हैं सीता राम, राधे श्याम, गौरी शंकर, माता पिता। तो क्यों कहते हैं? क्योंकि माता जी जो हैं वो वाकई ऐसी हैं जिनसे हम ये समझ सकते हैं कि क्यों पहले माता का नाम आता है और फिर पिता का नाम आता है। ऐसे ही महाराज हमारे पिता हैं तो माता जी जो हैं वो उनसे भी बहुत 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 ज़्यादा प्रिय हमें, क्योंकि माता जी ने कभी ऐसा फील ही नहीं होने दिया कि हम जितने भी यहाँ पर बैठे हैं वो किसी भी एंगल से अलग है माता जी से। वो इतना प्यार करते हैं सबसे जैसे कि उनकी अपनी डॉटर्स, और हमेशा कहते भी हैं माता जी, जैसे उनके एक बार मैं पैर छू रही थी तो माता जी ने बोला कि बेटियाँ पैर नहीं छूती। तो मुझे इतनी आत्मीयता लगी कि माता जी वाकई बिल्कुल ऐसे ही ट्रीट करती जैसे हम उनकी बच्चियाँ ही हैं और इतना ही प्यार करती हैं हमेशा। जब पहली बार महाराज हमारे यहाँ आए तो मैं उस टाइम इनिशिएटिव की नहीं थी और महाराज ने, मैंने फ़ोन किया महाराज को तो महाराज कहते हैं आप क्या करती हैं। मैंने कहा महाराज मैं भक्ति में तो जुड़ी हूँ लेकिन इनिशिएशन अभी नहीं हुई और ऐसे क्लासेस हैं। तो महाराज ने बोला कि ठीक है हम आपके घर आएंगे। तो मुझे बहुत ऑकवर्ड लगा क्योंकि अभी तक कभी सुना ही नहीं था इस्कॉन में कि ऐसे महाराज खुद जो इनिशिएटिव लिए उनके घर भी आ जाएंगे। तो मैंने कहा महाराज हमारा घर तो बहुत छोटा सा, आप कैसे आएंगे? तो महाराज कहते हैं अच्छा नहीं आएंगे। तो मैंने कहा नहीं नहीं महाराज आप आइए मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और फिर जब महाराज आने वाले थे तो मेरे पास 1 महीने का टाइम था, मैंने बहुत रगड़ाई सफाई और सब कुछ मैं करती रही घर में कि महाराज आएंगे पता नहीं क्या होगा घर में। और महाराज और माता जी आके बैठे और कितनी भी ऑर्गेनाइज तरीके से सब कुछ कर लो कि महाराज आएंगे लेकिन महाराज के आते सब क्योस हो जाता है क्योंकि समझ ही नहीं आता क्या करना है, सब तितर बितर हो जाता है और ये भी नहीं पता लगता महाराज आए तो प्रणाम भी करना है, कोई यहाँ से कुछ पूछ रहा होता है कोई उधर से पूछ रहा होता है और सब में बिल्कुल कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाता है। और वो सारा जो क्रिएटिव काम होता है ना कि ये पहले सर्व करना है उसके बाद ये करना है उसके बाद ये करना है वो सब गड़बड़ हो जाता है। तो माता जी किचन में आए, माता जी ने कहा मैं चपातीस बना दूँ। तो मुझे बहुत ही मुझे समझ नहीं आया लेकिन माता जी ने इतनी टेस्टी चपाती बनाई, इतनी सॉफ्ट, ऐसे कहते मैंने सुना था ऐसा कि जो बहुत सॉफ्ट हार्टेड होते हैं उनके हाथ की चपाती हमेशा बहुत सॉफ्ट होती है। तो माता जी की चपाती बहुत टेस्टी थी और हमने क्या किया, हमने महाराज को सर्व करने के लिए तो और बना दी और माता जी वाले छुपा के रख दी। बाद में मैं और मेरे शिक्षक गुरु हैं उन्होंने चुपके से बैठ के अलग से वाली खाई। माता जी से बहुत कुछ सीखा हमेशा लेकिन बहुत सेवा करने का मौका मुझे नहीं मिला कभी भी क्योंकि निताय बहुत छोटा है और मैं हमेशा सोचती रहती हूँ। अभी भी माता जी ने जैसे कहा कि जो भी हमें सेवा मिले हमें मना नहीं करना चाहिए, लेकिन मेरा ये हमेशा दुर्भाग्य रहा है कि मुझे मना ही करना पड़ता है क्योंकि वो कभी छोड़ता ही नहीं। तो मैं ये चाहती हूँ कि बच्चे जो है वो पैदाइशी बड़े होने चाहिए ताकि हमारी सेवा में कोई रुकावट ना आए। मैं महाराज से कई बार ये शिकायत कर चुकी हूँ महाराज इतना लेट मिले, माता जी इतना लेट मिले, अगर आप पहले मिलते तो शायद मैं शादी नहीं करती। और ग्लोरिफिकेशन में क्या बताऊँ माता जी का, माता जी से ज्वेलरी बनानी बहुत अच्छी सीखी जो मुझे बिल्कुल नहीं आती थी। और सबसे अच्छा टाइम जो मिलता है महाराज माता जी के साथ एसोसिएशन का वो होता है ट्रेन,
जब हम कहीं भी ट्रैवल कर रहे होते हैं महाराज के साथ किसी ट्रिप पे, तो माता जी अपना सब वो बैग्स, हम लोग तो एक एक बैग में थक जाते हैं, माता जी के साथ साथ बैग्स होते हैं, एक में ज्वेलरी होती है, एक में और कुछ सामान होता है, और कुछ सामान होता है, और पूरे ट्रिप में माता जी सब चीज़ें सिखाती जाती हैं कि अच्छा ये ऐसे ज्वेलरी बन सकती है, ये ऐसे हो सकता है, वो वैसे हो सकता है, मतलब कहीं पे भी वो ये नहीं सोचते कि हमें रेस्ट करना चाहिए, ये टाइम मिल रहा हमें रेस्ट करना चाहिए, कभी नहीं। इतना एंथुजियाज्म कि जो हम उद्देशामृत का श्लोक पढ़ते हैं, उत्साह निश्चय धैर्य तत् कर्म प्रवर्तना, वो साक्षात हमें माता जी और महाराज को देख के समझ में आता है। इसलिए माता जी का वो एंथुजियाज्म जो है वो हमारी एज में जब हम बिल्कुल थक जाते हैं बिना कुछ किए, हमें सोचते हैं कि वो एक क्लास ले तो बहुत बड़ा काम कर लिया आज तो, लेकिन माता जी को देख के ऐसा लगता है कि कितना ज़्यादा हमें करना चाहिए। अभी भी जैसे हमने सुना कि माता जी 2:30 बजे उठते थे और उसके बाद पूरा दिन सेवा में लगे रहते थे, हम तो कभी माता जी से मतलब ब्लेसिंग मांगने के भी इतने लायक नहीं है कि ये भी मांग सके कि माता जी प्लीज़ ब्लेस कर दीजिए, क्योंकि उस लेवल तक पहुँचने के लिए भी बहुत अभी प्रयास करना है। इसलिए बहुत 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 सीरियस होने की ज़रूरत है हमें भक्ति में, ताकि माता जी हमें इतनी क्वालिफिकेशन हो जाए कि माता जी हमें ब्लेस कर सकें कि हम थोड़ी बहुत सेवा इस जीवन में कर सकें। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। गोप किशोरी माता। हरे कृष्णा। दंडवत प्रणाम नित्य महाराज गुरु माता जी। जिस तरह से भगवान कृष्ण भक्त वत्सल होते हैं, अभी मैंने साइन बोर्ड देखा कि गुरु महाराज का टॉपिक है भक्त वत्सल भगवान, इस तरह से हमारे गुरु माता और गुरु महाराज दोनों में ही बहुत ज़्यादा वत्सल भाव है। और जिस तरह से कृष्णा हमेशा भूल जाते हैं कि वो भगवान हैं और भक्तों की सेवा में लग जाते हैं, इस तरह से मैं हर जगह देखती हूँ कि गुरु महाराज और गुरु माता जी अपने शिष्यों की सेवा में लगे रहते हैं। गुरु महाराज और गुरु माता जी की ग्लोरिफिकेशन तो बहुत सारे भक्तों से मैंने सुना है, उसमें उनमें से एक भक्त है जो यहाँ प्रेजेंट है, उन्होंने मुझे बताया था कि किस तरह से हर कार्तिक महीने में दिल्ली में खासकर ज़्यादा भक्त है, गुरु महाराज के ज़्यादा शिष्य है, तो हर कार्तिक में बहुत सारे भक्त जाते हैं गुरु महाराज के आश्रम में रहते हैं, और सबको ये लगी रहती है कि हमें सुबह की मंगल आरती अटेंड करनी है, शाम की गौर आरती अटेंड करनी है, ये कथा अटेंड करनी है, वो कथा अटेंड करनी है, पर गुरु महाराज और गुरु माता जी की एक ही चिंता रहती है कि हमारे शिष्य को खिलाना है। वो सबको बुला बुला के लाते हैं और बिठा बिठा के खिलाते हैं, और दिन भर सुबह से रात हो जाती है गुरु माता खड़ी खड़ी किचन में सबके लिए चपाती और सब्जी और ये सब बनाते रहते हैं। वो लोग इतने वत्सल भाव से पूर्ण हैं, तो थैंक यू वेरी मच गुरु माता जी, गुरु महाराज। हरे कृष्ण। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। गुरु महाराज की जय, गुरु माता जी की जय। मैं कुछ कहना चाहूँगा, एक्चुअली सब लोग कह रहे हैं कि ये मैंने ऑर्गेनाइज़ किया है, ये मैंने नहीं है, सब भक्तों ने ऑर्गेनाइज़ किया है। और दूसरी बात, आप लोगों ने ही मोटिवेट किया और ये हो रहा है, और मैं गुरु माँ के बारे में बहुत थोड़ा कहूँगा और बहुत अच्छा कहने की कोशिश करूँगा। एक्चुअली गुरु प्लस माँ इज इक्वल टू गुरु माँ, गुरु महाराज इज आर गुरु, बट गुरु माँ इज माँ ऑल्सो। तो मैंने अभी देखा, अभी आधे घंटे पहले मेरा बेटा खो गया था, तो मैंने देखा जानवर रोने लग गई, तो मैं उसको कह रहा था कि तू रो क्यों रही है, तो वो उसका मूड अपसेट हो गया, वो रोने लग गई, लेकिन मुझे रोना नहीं आया। मुझे समझ में आया माँ की जो क्वालिटी है वो गुरु माँ की क्वालिटी है, और वैसे भी गुरु माँ को बहुत दुख होता है जब कोई भी ऐसी घटना होती है जिसमें शिष्य को प्रॉब्लम हो, और बहुत खुशी होती है जब शिष्य इकट्ठे हो, तो ये बहुत बहुत बड़ी क्वालिटी है गुरु माँ में। और आज गुरु महाराज कुछ भी डिसीज़न लेते हैं वो गुरु माँ को ना करते हुए हाँ करते हुए लेते हैं, और सबके सामने हमें लगता है कि हम, मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा नहीं होता, लेकिन मुझे लगता है फाइनली गुरु महाराज और गुरु माँ का डिसीज़न एक ही होता है, और वो डिसीज़न यही होता है कि वो कृष्ण सेवा में होता है। और जितना गुरु महाराज से सीखा है, भक्ति को समझने की कोशिश की है, वो यही समझा है कि भक्ति इज इक्वल टू सेवा ओनली। और ये मैं गुरु महाराज से आशीर्वाद चाहूँगा कि हमेशा हम पे भक्ति प्रदान करें, गुरु महाराज हमेशा हम पे भक्ति प्रदान। हरे कृष्ण। नमो विष्णु पादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमती भक्ति वेदांत स्वामिनी के नामिने नमस्ते सरस्वती देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी मैं गुरु माँ के बारे में क्या बोलूँ, आई डोंट हैव एनी वर्ड्स टू एक्सप्रेस। मतलब कोई भी, हम पूरे वर्ल्ड में कोई भी डिक्शनरी छांट लें
पर ऐसा कोई वर्ड नहीं है जो गुरु माँ को फुली डिस्क्राइब कर सके कि व्हाट इज गुरु माँ। इट्स वेरी डिफिकल्ट एज इन गुरु माँ इज समथिंग जो हम कभी सोच भी नहीं सकते। गुरु माँ प्रेम का सागर है जिसमें से हमें प्रभुपाद का, कृष्ण का, महाराज का, सबका प्रेम मिलता है। और गुरु माँ ही एक ऐसा शॉर्टकट है जिसके थ्रू हम महाराज का प्रेम प्राप्त कर सकते हैं। महाराज के चरणों को प्राप्त करना थोड़ा कठिन है क्योंकि महाराज कभी कभार थोड़ा गुस्सा हो जाते हैं, पर गुरु कृष्ण है ना सब ठीक होगा, प्रभुपाद है ना प्रभुपाद की ब्लेसिंग्स मांगो सब ठीक हो जाएगा। और गुरु माँ इज द ओनली सोल जिससे हमें कृष्ण भक्ति गुरु प्रेम सब कुछ प्राप्त हो सकता है। और गुरु महाराज इज लाइक अ शॉवर जो हमें प्रेम भी देती है, मतलब शी इज लाइक अ मदर जो हमें बच्चे की तरह गलती में भी समझाती है, हमें हमारा पिता का प्रेम भी देती है और हमें तरीके बताती है कि हम कैसे महाराज के पास मतलब जा सकें, उनकी सेवा कर सकें और हम किस तरह से कृष्ण की सेवा कर सकें। गुरु माँ के पास जाओ तो हमेशा वो कोई ना कोई ऐसी नई चीज़ हमें ज़रूर सिखाएंगे। जैसे प्रसाद के टाइम आप उनके पास जाओ तो वो कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर बताती हैं कि महाराज को नहीं ये खाना बहुत पसंद है तो हमें ये बनाना आना चाहिए, जब हम महाराज घर पे आए तो उनको खिलाना चाहिए। और यही हम थोड़ा कृष्ण के बारे में पूछें, माता जी मतलब भगवान को देख के शी ऑलवेज सेज आज कृष्णा बहुत स्माइल कर रहे हैं, मे बी कुछ अच्छा है, मतलब शी कैन डू एवरीथिंग, शी इज़ द ओनली वन जो सब कुछ कर सकती हैं और उन्हीं की कृपा है कि आज हम गुरु महाराज को प्रणाम भी कर सकते हैं, उनके दर्शन भी हम प्राप्त कर सकते हैं। वो सारी कृपा हमें गुरु माँ देती है। गुरु माँ हमारी पोटेंसी है और मैं जो भी कोई सेवा आज कर पाती हूँ जैसे ज्वेलरी की सेवा, उसका सारा मुझे गुरु माँ ने सिखाया, तो मेरे लिए तो शी इज़ इक्वल इन टू राधा रानी। गुरु माँ को एक बार हार्ट प्रॉब्लम हुई थी और उन्होंने ये फील किया कि मैं, उन्होंने भगवान को याद किया उस समय, मुझे ऐसा फील हुआ कि मेरे इस वक्त कोई और मदद नहीं कर सकता, सिर्फ राधा श्याम सुंदर कर सकते हैं। तो उन्होंने राधा श्याम सुंदर को याद किया और उन्होंने ऐसा महसूस किया कि वो उनके हृदय में आके बैठ गए हैं। जब ऑपरेशन हो रहा था तो उन्होंने कहा कि हे कृष्ण आप यहाँ से चले जाइए, ये डॉक्टर अभी चाकू छुरी सब चलाएगा तो आपको दिक्कत हो जाएगी, आप प्लीज़ चले जाइए, लेकिन इस डॉक्टर को ये बुद्धि दे के जाइए कि ये सब कुछ ठीक से करे, कहीं उल्टा सीधा काम ना कर दे। तो गुरु माँ ने ये फील किया कि वो आधी अनकॉन्शियस थी, उनको सब कुछ पूरा याद नहीं है, लेकिन उन्होंने ये फील किया कि डॉक्टर बहुत अच्छे से इनिशिएटिव ले रहा है, आप नर्स को ये लाओ वो लाओ फटाफट। तो ये गुरु माँ की भगवान के प्रति अटैचमेंट है कि जो वो चाहती है वो भगवान करते हैं, जैसा आपने प्ले में पहले ही देख लिया है। थैंक यू। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। रामचंद्र प्रभु। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। मेरे पास कोई वर्ड नहीं है जो गुरु महाराज या गुरु माता जी का मैं कोई बोल पाऊँ, मैं तो सिर्फ इतना कहता हूँ कि जो मेरी लाइफ 10 साल पहले थी, मैं मतलब बिल्कुल मतलब भौतिक चीज़ों में बिल्कुल रत था, मुझे पता नहीं था आध्यात्मिक क्या होता है। मैं जब टेम्पल में गया 12 साल पहले, मैं देखा स्कूल में ना कुछ नहीं आता, खाली वो बोलते हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे। मैं सोचता था इस्कॉन वालों को 2 लाइनों के अलावा कुछ नहीं आता, वो खाली 2 लाइन ही बोलते रहते हैं वो कुछ नहीं। अब मैं समझता हूँ कि 2 लाइन क्या है, वो हमारा जो है भाव सागर पार करने का एक ही रास्ता है जो हमें गुरु महाराज और गुरु माता जी की कृपा से पता लगा। अब मैं मतलब जो 8 साल से गुरु माई से दीक्षित और गुरु माई की मतलब कृपा लेके अब मैं चल रहा हूँ। पहले कोई छोटा सा कष्ट आता था, बिजनेस करता था मैं, 40 साल बिजनेस करा मैंने, मुझे मतलब सुख होता था तब भी दुख महसूस होता था, और जब मुझे दुख आता था तो बहुत ज़्यादा दुख लगता था। तो मैं ना अब कोई दिक्कत आए मुझे परेशानी नहीं होती,
मैं बिल्कुल सुखा है, मैं सोचता हूँ ये सारा गुरु महाराज का, गुरु माता जी का या राधा कृष्ण की कृपा है, मेरे कर्मों में कुछ नहीं था सुख। और जब दुख आता है तो मैं बिल्कुल ही परेशान नहीं होता, मैं सोचता हूँ दुख जो है मेरे भाग्य में, मेरे कर्मों में बहुत ज़्यादा दुख था, ये तो थोड़ा सा मुझे मिला है, समझे नहीं। मुझे कहते हैं ना त्रिशूल को सुई का निशान मिला, मैं गुरु महाराज गुरु माता जी का इतना भारी हूँ कि मेरे पास शब्द नहीं कहने के उन्होंने मुझे दर्द दर्द से निकाल के, 84 के चक्कर से निकाल के मुझे जो है अच्छी लाइन में डाल दिया। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा। अब बस लास्ट में समय क्योंकि कम है, इस ग्रेस कृष्ण चैतन्य प्रभु जी, हैप्पी वेरी टू यू। मैं जो भी कहूंगा सच कहूंगा, सच के सिवा कुछ भी नहीं कहूंगा। तो टू बी ऑनेस्ट, जब पहली बार मैं महाराज से मिला, अमेजिंगली मुझे पता ही नहीं था कि गुरु माता भी है। गुरु माता के बारे में तो मुझे पता लगा 1.5 साल बाद, मेरी दीक्षा के बारे में। मैंने कहा ये तो बहुत अच्छा, जब मुझे माता जी के बारे में पता लगा तो एक कंप्लीटनेस सी लगने लगी। और ये मेरा ही केवल सौभाग्य है कि मैं उनके साथ वृंदावन में 3 साल तक मैं महाराज जी और गुरु माता जी के फ्लैट में रहे, और उस फ्लोर में बहुत से महाराज भी रहते थे, राधा गोविंद महाराज और भी कई के सन्यासी। तो गुरु महाराज माता जी के साथ जब मैं रहा तो मेरे मुझे बहुत पास से मैंने उन्हें देखा है, राइट, बहुत पास से। और तब तो खैर मैं नहीं समझ पाया, बट ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम मुझे समझ में आ रहा है कि वो रियल क्वालिटीज जो होनी चाहिए वो हैं। माता जी में जो सबसे अच्छी मुझे क्वालिटी लगती है वो है कि इन्हें श्रवण का पागलपन है। क्या है? श्रवण। वो कृष्ण कथा सुनने के लिए पागल है, और मुझे भी जब मिलती है हमेशा यही कहती है सुनाओ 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 सुनाओ। और माता जी एक ऐसी लेडी है जो दर्शनार्थी अटेंड करने जाती थी वृंदावन, और फटाफट उसको अटेंड करके वापस आती थी। आपको पता है ना दर्शनार्थी कितने बजे होती है? 7:15 बजे वो वापस आती थी। चैतन्य विहार आने में कम से कम 10 मिनट लगते हैं, जाने में 10 मिनट लगते हैं, और वो 8:10 में फिर मंदिर में क्लास सुनने के लिए। एवरी डे माता जी दौड़ के इनफैक्ट जाती थी रोज, हाँ वो वापस आती थी, गौरीता की सेवा कर रही, तो 7:30 बजे 7:30 वहाँ से निकलती थी, आती थी अपनी फटाफट सेवा करी। और महाराज तो कभी जल मतलब वहीं रहते थे, मैं भी मिस कर देता था मेरी आदत है, तो माता जी और मैं हम लोग साथ में जाते थे, वो क्लास कभी भी नहीं मिस करती थी, मतलब श्रवण का इतना ज़्यादा उत्साह उनका था। तो मैंने अब जब मैं स्क्रिप्चर्स पढ़ता हूँ और सिखाता हूँ सबको, तो मुझे लगता है कि ये जो क्वालिटी है भगवान के विषय में सुनने की, ये कोई फेक क्वालिटी नहीं है। हम लोग जब कर सकते हैं, नहीं मन कर रहा, लेकिन हम श्रवण करना मिस कर देते हैं बहुत जल्दी, है ना। पर लेकिन माता जी बहुत सुनती हैं, और उनका भोलापन, उनकी सच्चाई और एक चाइल्ड लाइक, महाराज भी हैं चाइल्ड लाइक, और गुरु माता तो और ज़्यादा हैं। और मैं इतने सारे डिवोटीज को जानता हूँ, मतलब वो सब माता जी के कारण, क्योंकि माता जी से सब बहुत प्यार करते हैं, तो उनके कारण सारे भक्तों से भी हमारा संपर्क है। तो मैं ये चाहूँगा कि माता जी हमारी सबकी उम्र में से अच्छा हिस्सा आप दोनों को मिल जाए। सो आप कृपा हम सबको आशीर्वाद दें कि हम लोग मन बुद्धि है, और मन बुद्धि क्या है ही नहीं हमारे अंदर कुछ, आप हमें आशीर्वाद दें कि हम लोग सिंसियर बने और आपकी सेवा में लगे रहें। हरे कृष्ण। प्रभु मैं एक ही क्वालिटी के बारे में बताऊंगा जो मैंने देखा, महाराज ने प्रोग्राम करवाया था, और जैसे आपके यहाँ पे रिट्रीट होता है गोवर्धन रिट्रीट, वहाँ पर भी एक बार रिट्रीट करवाया महाराज ने, और हत्ता एक जगह है वहाँ पर, हत्ता में हम लोगों ने रिट्रीट किया। तो रिट्रीट में मुझे सेवा दी कि थोड़ा मृदंग सिखाना, तो 3-4 गुरु भाइयों को बैठ के मैं मृदंग सिखाने लगा, तो मैंने देखा कि
उनके साथ में गुरु माता भी बैठ गई और गुरु माता भी मृदंग सीखने लग गए। तो ये क्वालिटी है कि किसी से भी सीखना, कोई कितना भी नीचे गिरा हुआ भागते उससे भी गुरु माता सीखती है। तो ये क्वालिटी मैंने कहीं नहीं देखी। हरे कृष्णा। एक छोटा सा प्ले है। हरे कृष्णा। अभी हम आपके सामने नरसिंह मेहता का एक गुजराती भजन प्रस्तुत करने जा रहे हैं जो गुरु महाराज और गुरु माँ का मनपसंद भजन है। हरि बोल। इस पृथ्वी लोक में भक्ति रूपी एक महान पदार्थ है, वह ब्रह्म लोक में नहीं है।